तो हेलो गाइस, आज बारिश फिर से आ गई। देखिए पूरा नज़ारा, सामने वाला पानी, पूरा प्लाट भर गया है पानी से। वैसे आज मेरा दिल नहीं था वीडियो बनाने का, पर आपके लिए मैंने फिर भी वीडियो बनाई है। देखिए देखिए गाइस, ये देखिए पूरा नज़ारा है ये। मुझे पता है आप लोगों को यकीन नहीं हो रहा होगा, इसलिए देखिए।